डॉक्टर साहब मेरा ब्लड प्रेशर फिर से हाई हो गया है सुबह ही मैंने तो चीनी का चम्मच खाया था ये सोच करके इससे हाई ब्लड प्रेशर कम हो जाता है लेकिन मुझे तो चक्कर आने लगे हैं। नाजिर तुमने तो मीठा दवा समझ कर खा लिया लगता है तुमने शुगर को ब्लड प्रेशर का कजिन समझ लिया है दोस्तों किया वाकई मीठा खाने से हाई ब्लड प्रेशर कम होता है आइए भी वैसा ही है जैसे दही खा लो दिमाग ठंडा हो जाएगा आइए इस मीठे मामले को जरा खोल कर समझते हैं दोस्तों सबसे पहले ये समझी कि हाई बिल्ड प्रेशर यानी हाइपरटेंशन क्या किया होता है दोस्तों हाई ब्लड प्रेशर तब होता है जब आपके खून का दबाव आपकी नसों की दीवारों पर ज्यादा होता है यानी खून का रफ्तार से दौड़ना जैसे कोई फास्ट बॉलर हो मगर आपकी रगें गिल्ली की बैट्समैन डॉक्टर साहब तो किया मीठा खाकर हम इसे सलो बॉलर बना सकते हैं जी नहीं असल बात सुने दोस्तों अक्सर आपके ज़हन में यह ख़्याल आता होगा आ सोशल मीडिया पर लोगों को ये कहते सुना होगा कि मेरा ब्लड प्रेशर हाई हो गया था लेकिन जैसे ही मैंने कोई मीठी चीज़ खाई मेरा ब्लड प्रेशर बिल्कुल ठीक हो गया क्या ये एक अफ़साना है या ये हकीक़त है आज की वीडियो में हम इस बारे में बात करेंगे कि क्या वाकई मीठा खाने से ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है या ये सिर्फ़ लोगों की ग़लत है कि मीठा खाने से ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है आज की वीडियो में हम आपको हाई ब्लड प्रेशर की साइंसी वजूहत और उसकी पीथोफिजियोलॉजी के बारे में बताएंगे ये क्यों होता है और कैसे होता है और हाई ब्लड प्रेशर में मीठा खाने के क्या नुकसान हैं हम आपको ये सब बातें आज की वीडियो में बताएंगे दोस्तों मेरा नाम डॉक्टर एसन है और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल डॉक्टर एसन हेल्थी हमेशा दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें शेयर करें मजीद ऐसी दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ये भी बताएं कि क्या आपको वाकई यकीन है कि मिठाई खाने से आपका ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता है तो आइए शुरू करते हैं आज की दिलचस्प वीडियो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि ब्लड प्रेशर यानी खून का दबाव किया होता है ब्लड प्रेशर का मुख्तसर तारफ यह है कि खून जब खून की नालियों में से गुजरता है तो इसके बहाव की वजह से खून की नालियों पर दबाव पड़ता है इसको ब्लड प्रेशर कहते हैं जब ये दबाव बढ़ जाता है तो इसे हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं और अगर खून का दबाव कम हो जाए तो इसे लो ब्लड प्रेशर कहते हैं अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई मीठा खाने से हाई ब्लड प्रेशर ठीक हो जाता ही तो दोस्तों में इसका जवाब साइंसी अंदाज में दूंगा जब आप मीठा खाते हैं तो जिसम में इंसुलिन का लेवल बढ़ जाता है इंसुलिन बढ़ने से जिसम में सोडियम रिटेन होता है जिससे पानी भी जिसम में रुक जाता है जिसम में सोडियम और पानी की मकदार बढ़ने से खून की मकदार बढ़ जाती है जिससे ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाता है यानी मीठा खाना हाई बीपी में फ़ायदा नहीं बल्कि नुकसान दे सकता है लेकिन डॉक्टर साहब मैं तो हाई बीपी में हमेशा पेड़े खाता हूं कहते हैं दिल खुश हो तो प्रेशर भी खुश हो जाता है नाजिर दिल खुश करना अलग बात है और दिल को शुगर से भरा दूध पिलाना आ पेड़े खिलाना अलग बात है बिल्ड प्रेशर दिल की गेम है जो जज्बात से नहीं बल्कि जिस्मानी केमिकल से चलती है जब आप मीठा खाते हैं तो दिमाग से एक हार्मोन खारिज होता है जिसे डुपमीन कहते हैं डुपमीन खुशी का हार्मोन होता है ये जिस्म में जोश और खुरूश पैदा करता है जिसकी वजह से लगता है कि बिल्ड प्रेशर कंट्रोल हो गया है तिब्बी तहकीकात से मालूम हुआ है कि ज्यादा शुगर वाली खुराक दिल की सेहत को नुकसान पहुंचाती है अमरकन हार्ट एसोसिएशन के मुताबिक ज्यादा शुगर हाई बीपी, मोटापे और दिल के दौरे का खतरा बढ़ाती है चीनी के बजाय फलों से हासिल होने वाली कुदरती मिठास नस्बता बेहतर है लेकिन वो भी महदूद मिकदार में डॉक्टर साहब तो अब सिक्कि में पेड़े खाना छोड़ दो है नहीं आप मीठा कभी कभी खा सकते हैं लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर कम है आप मीठा खाते हैं तो इससे ब्लड प्रेशर बेहतर होता है इसकी वजह यह है कि आपको तोानाई का फौरी जरिया मिल जाता है जिसकी वजह से जिस्म को चिस्ती और थोड़ी ताकत मिलती है इससे ब्लड प्रेशर भी थोड़ा सा रेगुलेट हो जाता है जिससे आपको लगता है कि मेरा ब्लड प्रेशर ठीक हो गया है लिहाजा बुनियादी तौर पर मिठाई का ब्लड प्रेशर को कम करने में कोई किरदार नहीं होता है मीठा ज़्यादा खाने की वजह से वजन में इजाफे के इम्कान बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं जिसकी वजह से अंदरूनी तौर पर ब्लड प्रेशर बढ़ने के इम्कान ज्यादा हो जाते हैं इसके अलावा आपको जियाबीतस होने के इम्कान भी बढ़ जाते हैं मीठा ज्यादा खाने से आपके दांत खराब हो सकते हैं इसलिए कोशिश करें कि मीठा खाने से बची तो फिर डॉक्टर साहब हाई ब्लड प्रेशर में क्या खाना चाहिए कुछ तो बताएं जिससे मुन भी मीठा रहे और बीपी भी ना बढ़े बिल्ड प्रेशर कम करने के लिए आप मीठा नहीं बिल्कि ये चीजें अपनाएं नंबर एक फल जैसे केला सेब और तरबूज इन फलों में कुदरती मिठास के साथ साथ फाइबर भी होता है नंबर दो हल्दी वाला दूध नीम गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पे हल्दी एंटी इन्फ्लेमेटरी असर रखती है नंबर तीन दालें और सब्जियां खासतौर पर हरे पत्तों वाली सब्जियां जैसे पालक बंद गोभी वगैरह नंबर चार कम नमक और कम चीनी वाली खुराक इस्तेमाल करें नंबर पांच पानी ज्यादा पिएं और कैफीन सोडा और प्रोसेस्ड फूड से परहेज करें अगर आप वाकई बीपी को कंट्रोल करना चाहते हैं तो शुगर से दोस्ती कम करें और वर्जिश से दोस्ती बढ़ाएं डॉक्टर साहब इसका मतलब यह है कि जब तक मैं मीठा छोड़ूंगा नहीं बीपी भी मुझे छोड़ेगा नहीं बिल्कुल यही बात है और याद रखें सेहत वो खजाना है जो समझदार लोग ही जमा करते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो मीठा और ब्लड प्रेशर का रिश्ता समझाने में मददगार लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में लिखी मीठा दिल के लिए आसिफ मुन के लिए मैं डॉक्टर ए एस एन अब से इस वादे के साथ रुख्सत लेता हूं कि मैं अब से इस चैनल पर एक नई और बहुत अच्छी वीडियो में दोबारा मिलूंगा तब तक अपना ख्याल रखें हंसते रहें मुस्कुराते रहें हर रोज कुछ नया सीखते रहें ताकि आप रह सकें हेल्थी हमेशा अल्लाह हाफिज़